हे नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे नए और एक्साइटिंग वीडियो में। गाइस आज के इस वीडियो में हम लोग बनाने वाले नहीं, वैसे तो हम लोग असेंबल करने वाले एक पीसी को, जिसे मैंने रिसेंटली असेंबल किया। मैं सोचा क्यों ना आप लोगों के लिए भी एक वीडियो बना दिया जाए, क्योंकि काफ़ी दिनों से मैं वीडियो नहीं बना रहा था। ये 1K स्पेशल वीडियो है, तो प्लीज़ बने इस वीडियो के साथ, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम लोग एक पीसी को असेंबल करने वाले। क्योंकि जैसे कि आप लोग मेरा अगर थंबनेल देखोगे तो आपको पता ही चल गया होगा, हम लोग पीसी को असेंबल करने वाले अंडर 15,000 के बजट के अंदर। तो बने इस वीडियो के साथ। सो विदाउट एनी फर्दर डिले, लेट्स बिगिन। सो गाइस, हम लोगों ने मदरबोर्ड के लिए चूज़ किया। हम लोगों ने H81 चिपसेट का मदरबोर्ड यूज़ किया, जो कि गीगाबाइट की तरफ से ये वन ऑफ द बेस्ट मदरबोर्ड मैं बोलूँगा। अगर आप DDR3 की तरफ से जाते हो और 81 चिपसेट का आपको मदरबोर्ड मिल जाता है, आपको इसमें 3.0 का USB पोर्ट मिल जाता है। तो बॉक्स के अंदर आपको एक ड्राइवर CD, एक IO शील्ड और एक 2 SATA केबल मिल जाता है। एक आपका CD-ROM के लिए और दूसरा आपका हार्ड ड्राइव के लिए। अगर आप उसे SSD के लिए यूज़ करते हो, इट्स डिपेंड्स ऑन यू, आप किसके लिए यूज़ करते हो वगैरह वगैरह। बट इसके सिवा और कुछ नहीं मिलता। और एक मैनुअल मिलता है, उसको आप आराम से पढ़ के जो भी मतलब कंपोनेंट है उसे आराम से लगा सकते हो। और वैसे तो मैं हूँ ही आप सबको दिखाने के लिए कैसे कौन से जगह में क्या क्या फिट होता है। सो गाइस, प्रोसेस में हम लोगों ने यूज़ किया हैज़वेल का G3250, जो कि आपको बेस क्लॉक दे देता है 3.2 गीगाहर्ट्ज़ का। और इसका प्राइस तकरीबन 4600 मुझे पड़ा। आप ऑनलाइन में जाएंगे तो आपको शायद से कॉस्टली पड़ सकता है। और ये 1150 सॉकेट का प्रोसेसर है। सो गाइस, अब बारी आती है हमारे जो प्रोसेसर है उसको अपने मदरबोर्ड में फिट करने का। जो प्रोसेसर मतलब हाथ में लेने मतलब एक अलग से फीलिंग आती है, मतलब एक पावर सा आ जाता है, मतलब क्या बताओ। और इससे आपको बहुत ही जेंटली निकालना है, आपको अपना पहलवानी नहीं दिखाना है, यहाँ पे बहुत ही प्यार से निकालना है। और क्योंकि बहुत ही छोटा सा प्रोसेसर है, थोड़ा जेंटली। और अगर आप AMD का यूज़ करते हैं तो उसका पिन है, तो AMD बेस्ड हम लोग कुछ बाद में बनाएंगे। बट इंटेल में आपको जेंटली पकड़ना है उसके। और जो आपको जो मदरबोर्ड है, मदरबोर्ड में आपको एक कैप दिख रहा होगा प्रोसेसर की जगह, आपको उसे नहीं हटाना। आप जब प्रोसेसर को जब फिट करोगे तो वो ऑटोमेटिकली निकल के आ जाएगा, ठीक है। तो आपको बस इसको जेंटली जो सॉकेट है उसके ऊपर रख देना है। आप लोग जैसे कि देख सकते हो, नीचे में एक गोल्डन कलर का एक एरो मार के उसको नीचे की तरफ रख के, अगर आप ऊपर पूरा सीधा रखते हो, नीचे की तरफ रख के लेफ्ट साइड में वो एरो मार्क होना चाहिए। और आपको मदरबोर्ड में भी आपको वो एरो मार्क दिख जाएगा उस कैप में, और आपको प्रोसेसर में वो एरो मार्क दे जाएगा। तो सेम वैसे करके बिठा देना है और वो अपने जगह में बैठ जाएगा, ठीक है। और जैसे आप उसको यहाँ पे थोड़ा आपको प्रेशर लगाना पड़ेगा, क्योंकि ये जगह थोड़ा सा हार्ड है। और आपको जैसे ही देख सकते हैं कि जो आपका जो कैप है वो निकल के आ चुका है। और आप इस कैप को रख दीजिए, क्योंकि अगर इन फ्यूचर अगर आपका मदरबोर्ड में कोई इशू आ जाता है, अगर आपका मदरबोर्ड वारंटी पे रहता है, तो आप इसे आराम से सर्विस में भेज सकते हो। और आपका जो प्रोसेसर है ये कुछ इस तरह दिखेगा, ठीक है। आपको बस सीधा रखना है। और बस नाम मतलब आप मैनुअल पढ़ के भी इजीली लगा सकते हैं। बच्चों का खेल है, ठीक है, बच्चों का खेल है। अब आपको इसको के साथ जो स्टॉक कूलर मिलता है, मैं प्रेफर करूँगा आप इस प्रोसेसर के लिए तो स्टॉक कूलर काफ़ी है। अगर आप एक ओवरक्लॉकेबल अगर आप मदरबोर्ड और एक प्रोसेसर लेते तो आप एक स्टॉक कूलर के साथ मत जाइए, आप एक आफ्टर मार्केट स्टॉक कूलर में भी जा सकते हैं। इन फ्यूचर में एक स्टॉक कूलर के ऊपर भी एक रिव्यू लाने वाला हूँ। बट इन केस दिस मदरबोर्ड मैं इसी स्टॉक कूलर के बारे में बात करूँगा। आपको बस नीचे से जो देख सकते हो बटन है, उसमें मतलब जो लॉक है उसमें प्रेस कर देना और आपका फ़ैन फिट हो जाएगा। आपको एक टेक करके आवाज़ से आएगा और आप समझ जाओगे कि आपका फ़ैन फिट हो चुका है। आप पीछे में भी जाके देख सकते हो, पीछे में देख सकते हो मदरबोर्ड का कि आपका जो वाइट वाला है वो एनलार्ज हो गया है मदरबोर्ड के साथ, और वो निकल के नहीं आएगा। आपको इस पर टेस्ट लेना है कि मतलब वो निकल के आ रहा है कि नहीं आ रहा। अब बारी आती है वायर के। तो वायर है, आपको मदरबोर्ड में इजीली दिखा जाएगा। एक सिस्टम वायर, सिस्टम फ़ैन लिखा रहेगा और एक CPU फ़ैन रहेगा। तो आपको CPU फ़ैन में आपको इसे फिट कर देना। और आपका जो यहाँ पे जो ग्रूव्स मिल जाता है, जो सॉकेट मिल जाता है, उसी सॉकेट में बैठेगा। आप उल्टा लगाने की कोशिश भी करोगे तो भी नहीं बैठेगा, ठीक है। अगर ज़बरदस्ती करते हो तो बैठ ही जाएगा, कोई बात नहीं। बट आपको जेंटली बिठाना है सब पार्ट्स को, ठीक है। और आप एक बार टेस्ट कर लो कि आपका केबल फ़ैन पे तो नहीं टकरा रहा। अगर फ़ैन पे टकरा रहा है तो आपका फ़ैन बंद भी हो सकता है। तो आप एक बार टेस्ट कर लो और एक बार फ़ैन को घुमा के देख लो। फ़ैन घूम जाता है तो
अच्छे से तो ठीक है। अब बारी आती है रैम की। रैम को इंस्टॉल करना भी काफ़ी आसान है। आपको बस रैम लेना है और रैम के नीचे आप देख सकते हो एक छोटा सा होल है और रैम का जो स्लॉट है वहाँ पे भी एक ग्रुप्स है, तो आप उस ग्रुप्स में रखें और रैम का जो यहाँ पे एक देख सकते हो एक छोटा सा कट बना हुआ है, उस कट में आपको बिठा देना है रैम को और यहाँ पे भी आपको जेंटली से प्रेस करना है। आपको ना कि अपना पहलवानी दिखाना है, बस सिंपली से आपको बस प्रेस कर देना। यहाँ पे भी आपको टक करके आवाज़ आएगा जिससे कि आप समझ जाओगे कि आपका जो रैम है वो फिट हो चुका है। और बाद का जो काम है वो बस बच्चों का काम है, आप इजीली कर सकते हो। बस इस वीडियो का मेरा मेन मोटो था आपको रैम और प्रोसेसर इंस्टॉल करके दिखाना, और वायरिंग तो आप मैनुअल में पढ़ के लगा सकते हो, ठीक है, करके लगा सकते हो। अगर आपको कोई डाउट्स आता है तो मुझे पूछ सकते हो। बस अब एक कैबिनेट खोलना है, कैबिनेट में आपको SMP लगा। यहाँ पे मैं SMP अपना पुराना यूज़ कर रहा हूँ क्योंकि मेरे पास पुराना SMP था फोनटेक का 450 वाट का, और फोनटेक काफ़ी अच्छा ब्रांड है, रिनाउंड ब्रांड है, तो मैं इसी को यूज़ कर रहा हूँ। अगर आपके पास अगर आप एक न्यू PC बिल्ड कर रहे हो और आपके पास SMP नहीं है तो आप सर्कल की तरफ से जा सकते हो। सर्कल का जो SMP है वो काफ़ी अच्छा है। यहाँ पे आपको बहुत सारे कैबिनेट्स में आपको जो स्टैंड अप स्क्रू है वो आपको मिल जाता है, बट मेरे वाले में लगाना पड़ा। आपको कैबिनेट के अंदर सब कुछ मिल जाएगा, कैबिनेट के अंदर मैनुअल भी मिल जाएगा, आप कैबिनेट के मैनुअल को पढ़ के भी आराम से लगा सकते हो। और जो बाकी काम है वो सब बच्चों का काम है, बस जगह जगह में आपको बिठा देना है। फ्रंट USB, फ्रंट ऑडियो और LED, HDD और रीसेट बटन और क्या बोलते हैं पावर स्विच, बस इतना सा काम है। और बच्चे का काम है। यहाँ पे हम लोग हार्ड डिस्क यूज़ कर रहे हैं बैराकूडा का 1 TB का हार्ड डिस्क सीगेट की तरफ से, काफ़ी अच्छा हार्ड डिस्क है और 6.0 SATA पोर्ट में सपोर्ट करता है। और मैं 3.0 भी ले सकता था, बट 6.0 मदरबोर्ड भी 6.0 को सपोर्ट करता है और हार्ड डिस्क भी 6.0 को सपोर्ट करता है, तो मैं फास्ट चाहता था, तो इसलिए फास्ट के लिए मैंने HDD यूज़ किया 1 TB की तरफ से, मतलब सॉरी सीगेट की तरफ से बैराकूडा का हार्ड डिस्क काफ़ी अच्छा। अगर आपके पास बजट यहाँ 500 GB की तरफ से भी जा सकते हो, सीगेट 500 GB, और यहीं पे आपका सिस्टम पूरा कंप्लीट हो जाता है। तो इतना सिंपल सिस्टम है। अगर आपको कोई डाउट्स लगे तो प्लीज़ मेक श्योर टू आस्क इन कमेंट, और आपका कमेंट का तो मैं आंसर देता ही हूँ। तो बस इतना प्यार दिखाने के लिए आप सभी का थैंक्स, और आज के लिए बस इतना ही। टिल देन बाय एंड हैव अ नाइस डे एंड कीप इनोवेटिंग न्यू थिंग्स। टाटा।